दोस्तों, इस रोड पर एक लड़की का पुतला बना दिया जाता है ताकि इंडिया, बर्मा और आइसलैंड के बीच कार रेस हो सके। जो भी देश की कार लड़की के पुतले को पार करेगी उसे विनर बना दिया जाएगा। रेस के लिए सबसे पहले बर्मा की कार फुल स्पीड से जाती तो है, लेकिन ये बीच में ही दम तोड़ देती है और रेस हार जाती है। अब नंबर 2 पर आइसलैंड की कार भी फुल स्पीड से जाती तो है, लेकिन इसका भी हाल बर्मा के जैसा ही होता है, ये भी रेस हार जाती है। दोस्तों, अब बारी है हमारे प्यारे देश इंडिया की, लेकिन उससे पहले दूसरे देश वाले तो इंडिया के लिए लाइक नहीं करते हैं। लेकिन आप तो इंडिया से हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय हिंद लिख देना। इंडिया की कार फुल स्पीड से जाकर लड़की के पुतले को पार करके रेस जीत जाती है।